नमस्कार आप सभी को रवि सनी यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और एक नई वीडियो के साथ हम आपका स्वागत करते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं, हम हर्ब से रिलेटेड वीडियोस लाते हैं। ये हमारा गोडाउन है, आप देख सकते हैं, दिखा दीजिए। आज अपने गोडाउन का एक छोटा सा वीडियो आपको शेयर कर रहे हैं आप लोगों के साथ। आज हम एक बेहतरीन औषधि के साथ, जैसे जिसे अड़ूसा बोलते हैं और वासा भी बोलते हैं। आपने कभी भी कफ सिरप देखा हो, उसके ऊपर लिखा हुआ होता है अड़ूसा और वासा। ये एक बेहतरीन औषधि है कफ के लिए। आ जाओ दिखाते हैं। हमारे पास रखा हुआ है, काफ़ी अच्छा मटेरियल है। ये आपको जंगलों में और जैसे कि राजस्थान ड्राई इलाकों में ये ज़्यादा मिलेगा। ये ग्रीन कलर का होता है, पूरा पौधा बिल्कुल ग्रीन होता है। कटने के बाद थोड़ा ब्लैक कलर भी आ जाता है, डार्क ग्रीन भी बोल सकते हैं। आपको दिखाते हैं, ये सारा अड़ूसा लगा हुआ है हमारे पास। आ जाइए सर, आपको दिखाते हैं ये कैसा। थोड़ा बाहर निकाले, कैसे बाहर निकाल के दिखा देते हैं। ये है हमारे पास अड़ूसा, ये देख सकते हैं आपको, बिल्कुल ग्रीन कलर का है। इस तरह काट कर हम गोडाउन में पैक करके रखते हैं। इन कट्टों में सब अड़ूसा रखा हुआ है हमारे पास, काफ़ी माल रखा हुआ है अड़ूसे का। जिस भाई को हमें बेचना हो या हमसे ख़रीदना हो, हमसे संपर्क कर सकते हैं।